नमस्ष्कार दोस्तों स्वागत है आपसाब का आपके अपने ही चैनल गाड़निंग वित रिचा में और आज हम बात कर रहें क्रिश्मस कै 됐 में तो उसको यह मेरा bleibt क्रिस्मस के आफट that is or इसके जो है यह संबर में ही फ्लावरी शुरू होती है दो नावम्बर से लेकि फर्वरी नवल से सब चाह dolphins को जाती है जहती है안 क्लायमेट का हो ता जहां जद्धी सब्सक्राठ में जलती है तो ओंधर जो किस लग रहेंगे अब बात करेंगे इसकी मिटी की तो इसकी मिटी मधै Kaiser में चाहिए और इसमें में और आप इसके लिए पर लाइप गार्ण की मिटी मिला सकते हैं तो यह इसली जो है मिट्टी तियार हो जागी और आप नीम खली का भी उप्योग करी ताकि फंगस का डरना रहे तो ऐस तरह कि इसकी थोड़ी मिट्टी बनाईए और उसका किसी भी छोटे से छोटे प्लांटर में इसको आप अराम साथते हैं आप चाहिए जिसे हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं तो इन्हें मैंने हैंगिंग बास्केट में लगा हुए है और इसमें थोड़े से खार पत्वार उनको भी मैं निकालती जारी हूँ क्योंकि उनको निकालना बहुत ज़रूरी है यह मेरे हैंग थे तो इनको पानी भी ज़्यादा मात्रा नहीं चीए होती थोड़ा अभी फ्लावरिंग होई है फ्लावरिंग जब खतम हो जाएगी तो फिर भी ऐसे ही चलेगा और यह देखिसमें मैंने सरसो की खली का इस्तमाल क्यों देखिए साबूर डाल दी आप चाहे तो इसको लिव्टूर के रूप में भी इसको फटलाइजर दे सकते हैं और कम से कम आप इसको फ्लावर युज कर सकते हैं और इसमें फ्लावर ऑन पर दो हैं आप नोख उने का वह फी सब्सक्राजाओ तो चलेगा है कि ब्एसको और अप इसको तो अब इसको यहां से भी पत्ती आप लीज़े और इसको वही कोको पीट में ही मैंने इसको लगा दिस में मैं हमेशा करती हूं ग्रोव तो मैंने उसी में लगा दिया और यहां से नई ग्रूथ इसमें सटार्ट हो जाएगी तो इस तरह से आपके एक से बहुत सारे प्लांट बन जा पर दोगने चाहिए और वर सबसे बढ़ियां यह रहाएं कि तुला सा अब जहा ब्राइट लाइट हो तो जब इसकी मिट्टी आपको सूखने में लगें तो अब उसमें थोड़ा सा पानी डागते रहेगा बस और ज्यादा कर्मियों आप इसको इस तरह से बचा के रखेगा तो यह अपना नेक्स सीजन के लिए भी आपका यह आराम से चल जाएगा इस तरह से आप इसके क्यार करेंगे तो यह बहुत पूरा साल बना रहेगा और बारिश के समय विद्धार नहीं क्योंकि सफलन उसका है तो आप बारिश के समय बिल्कुल बारिश का पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं बढ़ना चाहिए तो बस इस तरह से आप इसके छोटी-छोटी क्यार करिए बहुत अराम से चल लेगा तो बस फ्रेंट्स आज के देखेगा स्वस्त रहेगा खुश रहेगा मस्त रहेगा ओकी बाइ फ्रेंड्स